অপারেশন অক্টোপাস এটা আবার কি দেখুন পাঁচই অগাস্ট পরবর্তী পরিস্থিতিতে বাংলাদেশ যে পুরোপুরি চেঞ্জ হয়ে গেছে এইবারে এই কলকাতা দখল করার যে ইচ্ছে সেই ইচ্ছেটাকে একেবারে বাস্তব করার জন্য বাংলাদেশে যে কি সমস্ত অপারেশন হয় দোস্ত অপারেশন অক্টোপাস বাংলাদেশ নে উসকে উপর কাম করা শুরু কর দিয়া হ্যাঁ আব চাহে কলকাতা হো ইয়া ফির ওয়েস্ট বেঙ্গল হো আগলে দশ সে পনেরো বিশ সালোকে অন্দর ये वेस्ट बंगाल भी बांग्लादेश के साथ मिल जाएगा कलकत्ता भी बांग्लादेश का हिस्सा होगा क्योंकि जैसे ही पांच अगस्त के बाद शेख हसीना की हुकूमत हुकूमत का तख्ता हुआ चली गई उसके बाद बांग्लादेश बांग्लादेश ने बंग्लादेश के अंदर से आवाजें उठना शुरू हुई बांग्लादेश के सबिक जर्नैल ने यहां तक कह दिया कि अब वक्त आ चुका है कि बांग्लादेश के उपर, हिंदुस्तान के ऊपर यानी कलकत्ता के ऊपर हमला कर दिया जाए इसको कैप्चर कर लिया जाए ग्रेटर बांग्लादेश का अधूरा खाब पूरा कर दिया जाए वालेकुम दोस्तों अमी एहसान खान आ रा अपना राधे चंद एहसान खान यूट्यूब चैनल आशा को रही अपना राशु भाई वालो चंद दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ऑपरेशन ऑक्टोपस, जी हाँ इसकी धूम है और जो ये वेस्ट बंगाल मीडिया है आज तक बंगला के जो जर्नलिस्ट हैं ये बड़े परेशान हैं कि भाई हम जब कह रहे थे तब तो हमारी बात को मजाक में लिया गया बड़ा उसको ट्रोल किया गया रोस्ट किया गया कि हम कह रहे थे जब पांच अगस्त के बाद बांग्लादेश की तरफ से ये बातें की जा रही थी कि कलकत्ता को अपने साथ मिला लो वेस्ट बंगाल को अपने साथ करो यानी ग्रेटर बांग्लादेश का जो खाब है वो पूरा करो तब लोगों ने इस बात को सीरियस नहीं लिया लेकिन अब देख लो जो ऑपरेशन ऑक्टोपस है उसके ऊपर काम शुरू हो चुका है और ये काम इतनी तेज़ी से शुरू हो चुका है के आने वाले 10 से 15 20 सालों के अंदर अंदर आप खुद देखेंगे कि वेस्ट बंगाल और जो कलकत्ता है ये बांग्लादेश के साथ मिल जाएंगे मर्ज हो जाएंगे और एक ग्रेटर बांग्लादेश का जो अधूरा खाब है वो पूरा होता हुआ देखेंगे अच्छा एक बात तो दोस्तों मैं भी मानता हूं आपने भी कॉमेंट सेक्शन में बताना है कि जो वेस्ट बंगाल के बंगाली कम्युनिटी के लोग हैं वो बड़े परेशान हैं तंग हैं वहाँ पर उनको तंग किया जाता है उनको बंगाली लैंग्वेज नहीं बोलने दी जाती उनको चावल तक नहीं खाने दिए जाते यानी वो फिश खाते हैं तो उनको कहा जाता है भाई निकलो यहाँ से ये यह बंगाली हैं अगर वो बंगला बोलते हैं उनको कहते हैं कि हिंदुस्तानी नहीं है तो बंगाली बांग्लादेशी है चलो भाई बांग्लादेश में वो इतने ज़्यादा तंग हैं कि उनको थर्ड क्लास सिटीज़न समझा जाता है हिंदुस्तान का यानी उनको कोई कोई वो वैल्यू नहीं दी जाती जिसकी वजह से उनकी जो सी एम ममता बनर्जी वो भी कई बार रोना रो चुकी हैं मोदी को ललकार चुकी हैं मोदी जी को धमकी दे चुकी हैं लेकिन कुछ नहीं बन रहा इसका मतलब ये है कि उनको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा और फिर यही वजह है कि तहरीक एक मूवमेंट जन्म लेती है तहरीकें शुरू होती हैं उस खत्ते के अंदर और यही वजह है कि ऑपरेशन ऑक्टोपिस जो ये शुरू होगा ये जो वेस्ट बंगाल দেখে আপনারা কিছুটা আশ্চর্য হচ্ছেন অপারেশন অক্টোপাস এটা আবার কি দেখুন পাঁচই অগস্ট পরবর্তী পরিস্থিতিতে বাংলাদেশ যে পুরোপুরি চেঞ্জ হয়ে গেছে এবং ভারত বিদ্বেষী একটা মনোভাব সরকারের মানে অন্তর্বর্তী সরকারের রন্ধ্রে রন্ধ্রে বহমান সেটা কিন্তু আমরা স্পষ্ট বুঝতে পারছি এবং প্রতি মুহূর্তে ভারত বিরোধী একটা এজেন্ডা তৈরি করার চেষ্টা করা হচ্ছে ভারতের বিরুদ্ধে প্লট করার জন্য বাংলাদেশকে ব্যবহার করা হচ্ছে বলা ভালো বাংলাদেশকে ব্যবহার হতে দেওয়া হচ্ছে এবং সেটা পুরোপুরি যে কার মদতে হচ্ছে সেটা কিন্তু আমরা মোটামুটি আন্দাজ করতেই পারছি এতদিনে বুঝতে পেরে গিয়েছি এই মুহূর্তে দাঁড়িয়ে আপনাদের নিশ্চয়ই স্মরণে থাকবে দু চব্বিশ সালে যখন শেখ হাসিনার যে সেখান থেকে তাকে বিতাড়িত করা হল শেখ হাসিনা যে চলে এলেন তারপরে আমরা একটা ছবি দেখতে পেয়েছিলাম বাংলাদেশে

সামরিক বাহিনী ছাত্র জনতা আমরা একত্রে আছি আমরা রাবার পাঁচ হাজার সদস্য এই পাঁচ হাজার সদস্যের মধ্যে অর্ধেকই নবীন আড়াই হাজার আমরা যুদ্ধ করতে পারি আর এর সাথে যদি তিরিশ লাখ ছাত্র জনতা যোগ হয় তাহলে ভারত তো দূরের কথা আমেরিকা আমাদের সাথে ঠিক বেন আমি আমি বলে দিচ্ছি ভারতকে যে ট্রেনিং আমরা নিয়েছি যে যুদ্ধ আমরা করেছি আমরা শুধু দুই লক্ষ সৈনিক না আমাদের সাথে আঠারো কোটি জনগণ আমাদের ট্রেনিং আমাদের দক্ষতা ভারতের চেয়ে অনেক বেশি আমরা যদি একবার সাহস করে আমার দেশকে যুদ্ধ করবে আমরা বলে দিচ্ছি চার দিনের মধ্যে আমরা কলকাতা দখল করে নেব আমরা দখল করে নেব এক বছর আগের পুরনো স্মৃতি একটু টাটকা করে দিলাম আপনাদের কিন্তু কেন এটা করলাম এবারে তার বিস্তারিত বিশ্লেষণে আমরা আসব। আমার সঙ্গে স্টুডিওতে উপস্থিত রয়েছেন ডিফেন্স এক্সপার্ট আর কে শ্রীবাস্তব স্যার আর কে স্যার স্যার আপনাকে স্বাগত আজতাক বাংলায় এই যে আমরা ছবিটা দেখালাম এক বছর আগের মানে ওই অগাস্ট সেপ্টেম্বর ওই সময়কারই হবে হয়তো সেই সময় এই একটা মিছিল এসছিল এবং কলকাতা দখলের হুমকি দেওয়া হয়েছিল হুঁশিয়ারি দেওয়া হয়েছিল এইবারে এই কলকাতা দখল করার যে ইচ্ছে সেই ইচ্ছেটাকে একেবারে বাস্তব করার জন্য বাংলাদেশে যে কি সমস্ত অপারেশন হচ্ছে মানে আপনি কি সেটা নিয়ে কিছু আমাদের জানাতে পারবেন দেখুন আমাদের মধ্যে একটা কথা আছে ফোর অন হিজ ফোর আন মানে আপনার যদি আগে থেকে জানতে পারেন তাহলে আপনি প্রস্তুতি নিয়ে থাকবেন কত সুন্দরভাবে আপনি আজকে রিমাইন্ড লে নাব অপারেশন কিস তারা সে আপ এনকো টেনশন হগেই হ্যাঁ অক্টোপাস কি और देखें जो बांग्लादेशी हैं बड़े इनर्जैटिक हैं बड़े बहादुर हैं वो डरने वाले नहीं हैं और ये सारे का सारा जो क्रेडिट खुद लेते हैं ना ये हिंदुस्तानी कि भाई उन्नीस के अंदर हमने ये जंग जीती है हमने बांग्लादेशियों के ऊपर बड़ा एहसान किया है और ये एहसान फरामोश हैं आज हमसे दूर हो चुके हैं पाकिस्तान के करीब चले गए हैं नहीं ये गलत कह रहे हैं सरासर रोंग हैं और उस वक्त बांग्लादेशियों ने अपनी जानों का नजराना दिया था अगर बांग्लादेशी साथ ना देते इंडियन का तो इंडियन कहाँ से भाई इंडियन ने तो यहाँ से जितनी मशीनरी थी बांग्लादेश से ढाका से वो उठाकर ले गए ये दिल्ली में मुंबई में कलकत्ता में यानी उन्होंने तो लूटा है भाई दोनों हाथों से लूटा है इंडियन ने बांग्लादेश को फिर यही वजह है कि ज़ाहरी बात है न्यू जनरेशन ने जब देखा कि ये हमारा दोस्त नहीं है हिंदुस्तान तो फिर उन्होंने भाई अपना हिसाब लेना शुरू कर दिया है अब यही वजह है कि जो हिंदुस्तानी है वो परेशान है कि कहीं भाई ये आ ना जाए आकर ये कब्जा ना कर लें ये हमला ना कर लें ये ऑपरेशन ऑक्टोपस को मुकम्मल ना कर लें तो दोस्तों आपका क्या कहना है इस वीडियो के बारे में बताइएगा कमेंट सेक्शन में मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज